Good morning, dear students. Let's begin the term 2, okay, with the chapter number 6, that is the combustion and flame. Usually you all have done the experiment and I have also shown you that that whatever the things are burned, it's due to the presence of oxygen. Okay, without oxygen, not a single thing can burn. Okay, oxygen की अगर oxygen का absence नहीं है, okay, then only the things will burn. Clear? So in this whole chapter, we will going to study about combustion. Okay, what are the combustible substances? What are the non-combustible substances? Okay, and apart from that, we are going to study about the flame. Because हम कोई भी candle की जो flame है, हमारे gas stove की जो flame है, they all have their structure, we can say. And apart from that, they have the certain zone to which they burn, and they uses the oxygen. Okay, at certain level they use the oxygen and they get the some color to the flame. Okay, agar oxygen ke presence mein agar ye flame burn hui hai to kaun se color ki burn hogi, kyun blue color ki flame burn hoti hai, kyun yellow color ki flame burn hoti hai, wo hum padhenge. Okay, so before starting this chapter, you will have to write down the new words in your notebook. You will have to prepare it well, okay, as we are doing. Clear? So let me give you the introduction of this chapter. The first is, as you know, that we have a different kinds of fuel in our life, okay, in our surroundings. And due to the use of fuels also, we are using the fuels in a certain ways. Okay, for example, in a cooking, in a driving, okay, in the machineries, in the industries, there are many uses of fuel. And what are the fuels? Petrol, kerosene, diesel, etc. And apart from that, in our previous chapters, we have learned about the CNG and LPG gas. Okay, so what is the full form of CNG? Full form of CNG, that is the compressed natural gas. And what is the full form of LPG? Liquid petroleum gas. Okay, so these are the certain fuels are using in the vehicles and in the cooking. Petrol, diesel and kerosene, oil, okay, these are the fuels. और उनको ये जब burn होंगे तभी ये utilize हो पाएंगे. Without burning क्या वो use हो पाएंगे? नहीं. अगर kerosene हमने लाके रख दिया, क्या उसके बिना ही वो use हो जाएगा? नहीं. We have to burn it and then we can get the energy from the fuel. Okay. Another thing is, you all are familiar with the burning of candle, as I have told you. Then, can you make the difference between the burning of candle, burning of candle and burning of coal? Can you make the difference? ये आपको एक एक्टिविटी करना है. यूजुअली सबके घर पे कोल होगा ही होगा. ओके, व्हाट यू विल हैव टू डू, यू हैव टू टेक वन स्मॉल पीस ऑफ कोल एंड कैंडल. आपको दोनों के दोनों बर्न करने हैं एंड यू विल हैव टू ऑब्जर्व इट कैरफुली एंड राइट डाउन द ऑब्जर्वेशंस इन योर नोटबुक सो दैट यू कैन मेक द डिफरेंस बिटवीन द बर्निंग ऑफ कैंडल एंड कोल. Okay, now similarly you will find many other materials burning without flame.
combustible substance, if it means what? The substance that easily burn. And non-combustible substance, it means what? The substance is not easily burn. Wo easily burn hote nahi. So, what is the combustion? So, let's look at that. Light is also given off during the combustion.
ऑफ अ लाइट, उससे प्रकाश भी आता है, है ना। आप पोल को आप बंद करोगे तब आपको लाइटिंग मिलेगी, आपको एक तरीके से आपको लाइटिंग मिलेगी। फ्लेम जो होता है, हम जब दिए जलाते तो भी दिया गिव्स अस लाइट। सो इन द रिएक्शंस मेंशन अबाउट द मैग्नीशियम एंड चारकोल आर कंबस्टिबल सब्सटेंसेस, ओके। इन द फर्स्ट चैप्टर इन द मेटल एंड नॉन मेटल, इन द फोर्थ चैप्टर ओनली वी हैव लर्न्ड अबाउट द मैग्नीशियम रिबन एक्सपेरिमेंट, राइट। एंड दिस एक्सपेरिमेंट इज सिमिलर टू द चारकोल बर्निंग एक्सपेरिमेंट, ओके। सो इट मींस व्हाट, कि मैग्नीशियम एंड चारकोल जो है वो इजीली ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके बर्न होते हैं, ओके। सो दैट दे गिव्स अस मैग्नीशियम ऑक्साइड, क्लियर। सो दैट्स व्हाई मैग्नीशियम एंड चारकोल आर आल्सो कंसीडर्ड एज द कंबस्टिबल सब्सटेंसेस, ओके। नाउ हियर व्हेन एक्टिविटी इज गिवन, व्हाट यू हैव टू डू इज, यहां पे लिस्ट ऑफ मटेरियल दिया है और यू विल हैव टू सी यस और नो whether the wood is combustible or non-combustible, क्या wood oxygen की presence में burn होगा कि नहीं होगा। Similarly, paper, iron nail, kerosene oil, stone piece, straw, charcoal, matchstick and glass. Okay, non-combustible it means what? They do not get burn. वो burn होंगे नहीं, और combustible it means they can easily burn. Clear? And you will have to observe this experiment because you have already learned in your 7th standard, okay. So this is all about the combustion, and there are certain characteristics also, okay. See, you might have heard that when the clothes of person catch fire, the person is covered with a blanket to extinguish fire. Can you guess why? आप लोगों ने देखा होगा कि अगर कहीं पे आग लगती है कोई भी चीज पे या फिर कोई भी पर्सन के जो क्लोथ्स है वो जब फायर कैच कर लेते हैं तो वॉट वी आर डूइंग, उसको हम जल्दी से कंबल से ढक देते हैं ताकि वो फायर वहीं पे स्टॉप हो जाए। Do you know what is the reason behind it? क्यों वो कंबल ही क्यों? The first reason is it is made up from the jute. It is the plant fiber. Okay? That's why कि वो जो plant fiber jute है, it does not catch the fire easily. The second thing is कि आप कोई भी जलती हुई चीज पे आप ये कंबल ढक रहे हो तो क्या होगा कि उसको ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाएगा, राइट। वो फायर आगे स्प्रेड होगी नहीं, इसीलिए वो जो कंबल है वो ऑक्सीजन का जो सप्लाई है वो बंद कर देता है ताकि वो फायर वहीं पे ही स्टॉप हो जाए, ओके। देयर आर टू रीजन बिहाइंड इट कि क्यों वो पर्सन को कंबल से कवर किया जाता है, ओके। सिमिलर थिंग यू विल हैव टू रिकॉल सम ऑफ द एक्सपेरिमेंट्स दैट यू ऑलरेडी डन बट यू नेवर माइंड इट, है ना। आप लोगों ने ऐसे कई सारे एक्सपेरिमेंट्स किए ही होंगे आपके घर में बट आप लोगों ने इसको ठीक से ऑब्जर्व किया नहीं होगा, आइदर यू डू नॉट हैव दैट काइंड ऑफ नॉलेज कि ये साइंस के रिलेटेड कंसेप्ट्स है, ओके। सो द फर्स्ट थिंग इज डज अ मैचस्टिक बर्न बाय इटसेल्फ, हाउ डज इट बर्न, क्या मैचस्टिक है जो अपने आप को जल सकती है, अगर जल सकती है तो वो कैसे, क्योंकि आप लोगों ने ऐसे ड्राई फॉरेस्ट्स देखे होंगे कि ड्यू टू द एक्सट्रीम हीट ऑफ द सन द फॉरेस्ट गेट फायर, कैचेस द फायर, उसकी जो टेंडर्स है, ओके, फॉरेस्ट के जो ट्रीज के वो जल्दी से फायर कैच कर लेते हैं, बट कौन सी कंडीशन, ड्यू टू द एक्सट्रीम हीट ऑफ द सन, ओके। दैट्स व्हाई
वो डिफॉरेस्टेशन हो जाता है. इट इज अ वन काइंड ऑफ डिफॉरेस्टेशन, राइट. द सेकेंड थिंग इज यू मस्ट हैव हैड द एक्सपीरियंस ऑफ बर्निंग ऑफ पीस ऑफ पेपर. आप सब लोगों ने पेपर तो जलाए ही होंगे. ओके, पेपर आप जला तो विद इन अ वन सेकेंड वो पूरा पेपर ही जल जाता है. डज इट बर्न व्हेन अ बर्निंग मैचस्टिक इज ब्रॉट नियर इट. क्या वो दोनों सेम प्रोसेस है? क्या वो सेम स्पीड में बर्न होता है? नहीं, दोनों अलग अलग स्पीड. व्हाई डू यू हैव टू यूज पेपर और केरोसिन ऑयल टू स्टार्ट फायर इन वुड और कोल? क्यों हमें ये दोनों लेने पड़ते हैं? केरोसिन हमें क्यों यूज करना पड़ता है जब हमें वुड और कोल में जब फायर बर्न करना हो? तो आप सब लोगों को पता होगा कि जो मम्मी है वो पहले वुड में केरोसिन डालती है. दैट्स व्हाई वो वुड है वो जल्दी से फायर कैच कर. क्यों केरोसिन की या फिर क्यों ऑयल? ऐसा क्यों? वुड ऐसे डायरेक्टली नहीं जल सकता. देयर इज दिस नेम क्वेश्चन. सो डू दिस एक्सपेरिमेंट एंड टेल टू योर मदर आइदर फादर आइदर शेयर विथ मी योर एक्सपीरियंस कि हाउ वॉज इट. ओके, सो मैं पहले आपको उसका आंसर बता देती हूँ कि क्यों वुड को और कोल को जलाने से पहले हमें केरोसिन यूज करना पड़ता है. बिकॉज द वुड डू नॉट हैव दैट काइंड ऑफ इग्निशन टेम्परेचर. नाउ इग्निशन टेम्परेचर मीन्स वॉट? Ignition temperature, it means the lowest temperature at which a substance catches a fire easily. That is called the ignition temperature. Wood ka jo wood hai, they do not have such wood. It doesn't have such temperature to burn. इसीलिए हमें उस पर ऐसा कोई सब्सटेंस डालना पड़ेगा कि जिसका टेम्परेचर लो है और दैट कैचेस द फायर इजीली. ओके, वुड पे आप उसको उसका फ्यूल ही डाल सकते हो. फ्यूल में आप चाहे कोई भी ले लो, केरोसिन, ऑयल, पेट्रोल, वॉट एवर थिंग्स यू वॉन्ट टू टेक. इन शॉर्ट इट शुड बी फ्यूल. ओके, और जो फ्यूल जो है वो विद इन अ सेकेंड वो फायर कैच कर लेता है ना. केरोसिन, पेट्रोल, आप सब लोगों ने मैनी मूवीज में देखा होगा, पिक्चर्स में देखा होगा कि केरोसिन कैसे फायर को इजीली कैच कर लेता है. तो सिमिलरली जब भी आपको वुड और कोल को बर्न करना होता है तब हमें स्मॉल अमाउंट ऑफ पीस ऑफ पेपर जो केरोसिन में डीप किया हुआ है वो हम लेते हैं, क्योंकि जो केरोसिन है वो जल्दी से आग पकड़ लेता है. इट कैचेस द फायर इजीली. ओके, सो दैट इज कॉल्ड द इग्निशन टेम्परेचर. दिस इज द लोएस्ट टेम्परेचर. दिस इज द लोएस्ट टेम्परेचर ऑफ सब्सटेंसेस दैट कैचेस द फायर इजीली. द काइंड ऑफ टेम्परेचर, ओके, द लोएस्ट टेम्परेचर ऑफ सब्सटेंस दैट कैचेस द फायर इजीली एंड दैट इज कॉल्ड द इग्निशन टेम्परेचर. क्लियर स्टूडेंट्स? सो हम आज यहाँ तक का रखते हैं. यू विल हैव टू राइट डाउन द न्यू वर्ड्स एज अ पार्ट ऑफ योर होमवर्क एज वेल एज यू हैव टू राइट डाउन योर व्हाट इज अ कंबशन. ओके, इन द नेक्स्ट क्लास वी विल स्टडी अबाउट द टाइप्स ऑफ कंबशन एंड वी विल स्टडी अबाउट मोर अबाउट द फायर. ओके, सो टिल दैट स्टे सेफ, स्टे हेल्दी. थैंक यू फॉर बेस्ट यू ऑल.